So this is the market. Mostly. नारायण का बाजार हम यहाँ पे इस चादर के नीचे मोस्ट वांटेड बंदा 1 2 ये हाथ से टूट जाता है। मजा आया जबरदस्त मजा आया। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक वन ब्रांड न्यू व्लॉग। सो कल हमने एंड किया था बेसर मून रेस्टोरेंट पे, अब हम जा रहे हैं टूवर्ड्स बाबूसर टॉप। सो मेरे साथ चलें बाबूसर टॉप विद द गरम चाय। क्योंकि गाड़ी में गिराना, मेरे हाथ पूरे ख़राब हो गए, गाड़ी ना ख़राब हो। पीछे हट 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 हट। सो ये रास्ते हैं बेसर से बाबूसर टॉप की तरफ, जो कि हसीन है। तभी तो थोड़ी बहन ने बूथी बार काट ली सी। अब शुरू करते हैं रियल फन। क्या बोला तूने? तुमसे ना हो पाएगा। Five minutes later. तो भाई 8 घंटे के सफ़र तक हम जैमिंग करते रहे और रात होने को आ गई, मगर साढ़े अंदर दी हिम्मत ते ताकत नहीं मुक्की। असी रात तक पार्टी करनी है। सो लेट्स गो। छोड़ा नहीं सेड़ा के बीबा साडा दिल मोड़ दे। तू अखिया देश में छोड़ा नहीं सेड़ा के बीबा साडा दिल मोड़ दे। ओ ये क्या ये प्रैंक हो गया आपके साथ। हेलो ये नहीं यार, ये गलत है यार डीजे। ये क्या 200 कटे, ये 200 काट दिया क्या आपके तनख्वाह में से? बैठी सजना भरोसा तेरे प्यार दे ला लो। ये बैठी सजना भरोसा तेरे प्यार दे। अरे बाबा चल्ली कर जाना लोगा विच कल्ली कर जाना।
सो ये है बाबूसर टॉप, जहाँ पे पहुँचते पहुँचते हमें रात हो गई। सो इस वजह से ना मौसम ऐसा था ना वक्त, तो हम वहाँ पे रुके नहीं और हम डायरेक्ट गए नारायण। तो मिलते हैं नारायण में। गाइस हम आए हैं लास्ट डिनर के लिए। आज हमारा लास्ट डिनर है। डोंट नो मेरी आवाज़ आ रही थी। हम लोग आए हैं पंजाब टिक्का हाउस नारायण में। और अभी हम वेट कर रहे हैं खाने का। खाना आएगा फिर खा के हम जाएंगे होटल। सो खाना आके फिर दिखाते हैं आज के मेन्यू में क्या है। डोंट नो मुझे मेरी आपको आवाज़ आ रही है कि नहीं, बिकॉज मेरी आवाज़ ख़राब है। सो मिलते हैं। ये है पंजाब टिक्का रेस्टोरेंट, फुल ऑफ पीपल। यहाँ पे जगह बिल्कुल नहीं होती। इवन सब बड़ी बड़ी ट्रिप्स वाले यही लेकर आते हैं। और ये एडवेंचर हंटर के जो बंदे हैं ना। सो हम अब जा रहे हैं होटल की तरफ। मज़ा आया, मज़ा आया, मज़ा आया, मज़ा आया, मज़ा आया, जबरदस्त, मज़ा आया, मज़ा आया, मज़ा आया। इतनी सर्दी थी तो आई क्यों हो? है घर से लड़ के आई और यहाँ पे ये पैदल लेके जा रहे हैं बजाय की गड्डी चले आके जान। कोई तरीका तुम्हारा? पैदल बोनफायर नहीं करना। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। दसना भी नहीं है। ये हमारे गाइड हमें होटल की तरफ लेके जा रहे हैं। ये देखो हम ढूंढ रहे हैं, आप अजीब और बाजार के अंदर चलेंगे। शुक्रिया। ओके आई एम वेटिंग। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ये सारे तालिबान इधर इकट्ठे हो गए। तो ये है हमारा नारायण वाला रूम। बग्गा सो भी गई है। आपको पता है इस चादर के नीचे कौन है? इस चादर के नीचे मोस्ट वांटेड बंदा। 1 2 ओ गाइस, oh, if you're in the house, Gia is in the washroom, I'm in the mirror. I'm in the mirror. I am in the mirror. And this is the soul. कौन? Hey guys, what's up? Guys, वो मैं नहीं थी। कौन? चीनी। You know? आने दे यार। नहीं तोड़ दिया। A few moments later. हेलो जी, वेलकम बैक। सो अब हमारा स्टार्ट हुआ है बॉनफायर। बॉनफायर के लिए हम आ चुके हैं। काफ़ी लोग अभी तक नहीं आए एंड सीन्स कुछ ऐसे हैं। अभी बॉनफायर स्टार्ट कर दी है अभी तक तरीके से। और ये हमारे टूर गाइड हमारे साथ बैठे हुए हैं। Matia and Naran in the house. No. They are also there. So आग लग जाए तो फिर हम आगे बात करते हैं, क्योंकि हाँ जी ओके हो गया। प्ले करते हैं सॉन्ग। कोई अच्छा सा सॉन्ग लगा दें। ये हमारे डीजे आज नौमान साहब बने हुए हैं। तो महफिल लग चुकी है हमारी। हम लोग बोनफायर पे बैठ चुके हैं। टाइम क्या हो रहा है? टाइम हो रहा है ये देख लें। 11:15 हो रहे हैं और 11:15 पे हम लोग बैठे हुए हैं नारायण के अंदर इस टाइम। सड़ गया ने वो देखो, वो तुरदियां सड़ गया ने पंजाब दियां। डर गए ने वो देखो, डर गए ने सारे। नहीं करना, अभी हम बैठे हैं ठीक है ना। यस, जहाँ हम बैठते हैं वहीं से पार्टी शुरू होती है। यस। उधर वो है अंदर बढ़ रहा हमारा वो क्या कहते हैं उसे? फ्लो भर रहा। नहीं वाइब्स तो ये है। वाइब्स कैसे आती है? ये
इंग्लिश उर्दू उर्दू वर्ड, उर्दू वर्ड 3 वर्ड्स। मूवी पुरानी दबंग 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 सलमान खान की है। क्या डंडा, हम आपके हैं कौन प्यार, लव, मोहम्मद, मोहब्बत, दिल। मोहब्बत दिल अगर पहला वर्ड नहीं आ रहा बताना, दूसरा वर्ड बताओ। सेकंड वर्ड बता दो और फिर आया शॉपिंग टाइम। आप नारायण कगन जाएं और ड्राई फ्रूट ना खरीदें, नॉट पॉसिबल। सो लेट्स डू शॉपिंग। सख्त वाला, तो इनमें महंगा कौन सा है? महंगे वाला ये डबल गिरी वाला, ये हाथ से टूट जाता है। ये डबल गिरी है, इसमें अंदर अच्छा डबल दाने, 2 दाने, ओके। और ये अखरोट भी हाथ से टूटने वाले हैं। और ये कैसे? 600 रुपये 600 रुपये किलो या पाव? किलो। पाव, ओके। गाइस इनके पास मिक्स भी है, ये मिक्स यू कैन बाय दीज आल्सो। अच्छा ये वही है जो हम पेड़ से उठा के, अच्छा हाँ वो ब्लैक थे। वी आर डिस्कवरिंग नारायण का बाज़ार। हम यहाँ पे रात को घूम रहे हैं और चीज़ें डिस्कवर कर रहे हैं क्या क्या है। ब्यूटीफुल थिंग्स ये मैं लेके गई थी। एंड दिस इज लुक जिया डू शॉपिंग। ये इनकी ड्रेसेस हैं, इनके पास चादर्स हैं, शॉल्स, कैप्स, ज्वेलरी, हैंडी क्राफ्टेड है। सी कितना क्यूट जरा यहाँ बोल दे। लाइक करें, फॉलो करें, कमेंट करें, शेयर करें। थैंक यू। आपने लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है, सही है इनके लिए। बहुत सर्दी है वी आर फाइंडिंग कैफे। हाँ बहुत सर्दी है बहुत ज़्यादा सर्दी है, सितंबर है बट सर्दी बहुत है। अब तो अक्टूबर स्टार्ट हो गया है। ये बट का कढ़ाई, ये पता नहीं ये नीचे जाना है सीसी पर डूब रहे हैं। कितने छोड़ आए जिया निकल गए हैं। जिया हमारे साथ और भी है। अबे स्लो चलना। से हाय जिया। हम लोग क्या करने आए बताओ? कोई कैफे ढूंढ रहे कॉफी पीने के लिए, बहुत सर्दी है। सो हम लोग दिस ऑल्सो कैफे। गाड़ियाँ कुछ ज़्यादा ही तेज चल रही हैं। सो वी आर जस्ट डिसाइडिंग वेयर शुड वी गो। यार देखो अभी तक बाजार खुला हुआ है। वैसे हम स्कर्टू थे तो स्कर्टू में 9 बजे सब कुछ बंद हो गया था। यहाँ पे सब कुछ खुला हुआ है। 24 आवर्स ओपन रहता है हाँ मुझे भी ये लग रहा है। इस पूरा बाजार देखें ओपन है, क्योंकि नारायण जो है ना वो माल रोड बन गया है। बहुत आवाम है यहाँ पे। ये कहाँ कटवा रही हो तुम? वहीं पे, यहाँ पे। ये पार्सल कर देंगे। डोनट्स चाहिए। अरे डोनट्स चाहिए। हैप्पी बर्थडे। अरे भाई का बर्थडे। सो यहाँ सेलिब्रेशन हो रहा है जिया की बर्थडे का। नहीं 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 नहीं, बल्कि जिया की स्पेशल वन की बर्थडे का। सो लेट्स सेलिब्रेट हिज बर्थडे। हैप्पी बर्थडे। मे यू हैव मैनी। इधर देखिए जरा। बहुत अच्छे लग रहे हैं आप लोग। क्या बात है यार, क्या बात है, क्या बात है। ऑर्डर कर लिया तुमने? देख ले अच्छा ये और हमने छापा मारा है। हमें नहीं पता था ये यहाँ पर है, बट हमारा ये भी खरीदा है। कह रहे हैं खोल के देखो मैंने लिया क्या क्या है ये? कुछ खरीदा है This is a suit. Oh my god Oh wow. This is for? हैं? This is for Papi, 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 हंसते papi. सो आज की वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें एंड बेल आइकन ज़रूर बताएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस मिल सकें। कल होगा हमारा गोइंग बैक वाला सीन। सो मिलते हैं कल, बाय। गाड़ी तेज हो रही। जितनी केयर करते हैं ना हमारी। आप खाएंगे? न्यू तो हम जा रहे हैं होटल की तरफ, सारे इकट्ठे हुए। अरे यू वर जस्ट कंटिन्यूअसली लुकिंग एट हियर। बंदा थोड़ी आंखें इधर खड़ा हुआ है। ये सोचो कि तुम लोग कैसे स्टार्ट किए विदाउट सेइंग हाय। हेलो एवरीवन, दिस इज रुमाइला जॉनसन। हाय मचिया। बराबर